बहुत पहले एक पुराने बगीचे में एक बातूनी तोता और एक शांत कबूतर रहते थे। तोता बात करना पसंद करता था, जबकि कबूतर को शांति पसंद थी। एक दिन मनुष्यों ने बगीचे में जाल बिछाए। कबूतर ने चेतावनी दी, शांत रहो, नहीं तो पकड़ लिए जाओगे। लेकिन तोता बोलता रहा और फंस गया। कबूतर उड़ गया, एक बूढ़ी महिला को मदद के लिए ले आया। उसने तोते को आज़ाद किया और कहा, बोलो लेकिन समझदार बनकर।